बार बार सर्दी, खांसी, गला खराब, मेडिसिन लेते लेते थक गए। अगर मैं आपको कहूं कि आपकी किचन में ही इसका सॉल्यूशन मौजूद है, आज मैं आपको बताऊंगा कुछ पावरफुल होम रेमेडीज और इम्यूनिटी बूस्टर्स जो आपको जल्दी रिकवर करने में मदद करेंगे। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ फैक्ट्स की में। आज हम बात करेंगे कोल्ड, कफ और इम्यूनिटी बूस्ट करने के सबसे असरदार तरीकों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला रेमेडी है हनी और जिंजर। एक स्पून शहद में अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लें। यह आपके गले को सूद करता है और खांसी को जल्दी शांत करता है। दूसरा पावरफुल रेमेडी टर्मरिक मिल्क यानी हल्दी वाला दूध। रात को सोने से पहले 1 ग्लास वार्म हल्दी मिल्क पिएं। यह आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है। तीसरा रेमेडी तुलसी काढ़ा। तुलसी, काली मिर्च, अदरक और दालचीनी को उबालकर एक पावरफुल ड्रिंक तैयार करें। दिन में 1 से 2 बार पिएं और फर्क खुद महसूस करें। अब बात करते हैं इम्यूनिटी बूस्टिंग फूड्स की। विटामिन सी रिच फूड्स जैसे ऑरेंज, लेमन और आंवला आपकी बॉडी को स्ट्रांग बनाते हैं। साथ ही आलमंड्स और वॉलनट्स जैसे ड्राई फ्रूट्स डेली डाइट में जरूर शामिल करें। अब कुछ लाइफस्टाइल टिप्स जो आपकी रिकवरी को फास्ट कर देंगे। सबसे जरूरी है प्रॉपर स्लीप। 7 से 8 घंटे की नींद आपकी इम्यूनिटी के लिए बहुत जरूरी है। दूसरा, हाइड्रेशन। वार्म वाटर और फ्लूइड्स ज्यादा लें ताकि बॉडी जल्दी डिटॉक्स हो सके। और हाँ, स्टीम इनहेलेशन और ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज नोज ब्लॉक और कफ में बहुत राहत देते हैं। कुछ जरूरी बातें, कोल्ड ड्रिंक्स और जंक फूड अवॉइड करें, स्मोकिंग से दूर रहें, और अगर सिम्टम्स 3 से 5 दिन तक ठीक ना हो तो डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। अगर आप चाहते हैं स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी और सीजनल बीमारियों से बचाव, तो इन टिप्स को आर्ट से फॉलो करें। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल हेल्थ फैक्ट्स की को सब्सक्राइब जरूर करें। स्टे हेल्दी, स्टे स्ट्रॉन्ग।